अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? अल्लाह सबको सलामत रखे, खुश रहो, वस्त रहो, अल्लाह सबको जग दे तने में। दोस्तों असा करें मकैनिक की दुकान से मोटरसाइकिल बनवा है करें सारा ये कचरा से उसको बढ़वाने वाले और घर में बाकी जरा मिलवाने हमें पानी सारे काट दे हैं बड़े ने दिखाने वाली हैं ये दोस्तों आधे कशा मिलती मैं मिले ना मिले बड़े ने दिखाने बाकी दोस्तों लव जुटी गया आंधी